हेलो गाइस, आ चुके हमारे एक और ब्रांड न्यू ब्लॉग में। और आज हम जाने वाले हैं, वो कंप्यूटर्स लगा के आए थे हम स्कूल वगैरह में, तो उनको मतलब लाइक इंस्टॉल करके आना है, पूरा लगा के आना है लैब वगैरह में। और साथ में गेमिंग पीसी भी बनाने वाले हम, किसी कस्टमर का है। अगर आज पार्ट्स आ जाते तो आज हम बनाएंगे, वो दिखाएंगे उसको भी। और अभी तो लैब वैब वगैरह जा रहे हैं हम, तो उनको सेट करेंगे और हमारे जश्न में हमारे साथ चलेंगे भाई। और ये हमारे संजय भैया यहाँ पे यो यो तो भाई चलते यार, चलेंगे और लाइक फन वगैरह जो चलता रहेगा भाई। गेमिंग पीसी बनाने वाला है, देखते क्या क्या आने वाला है, पार्ट्स वगैरह तो दिखाएंगे आपको, चलता रहेगा बाकी क्या। तो एंड इट्स एंजॉय। नेक्स्ट वीडियो कहाँ से आगे, अभी तो एंजॉय, अभी तो स्टार्ट हुई है। मतलब स्टार्ट होती खत्म पोस्ट कर दिया जब तो नेक्स्ट करेगा ना ना ना, ऐसे ना। चलो ठीक है, चलता रहेगा। तो ये रहे हमारे संजय भैया, जतिन भैया, और हमारे बाहर का सीन। कोई जाके हॉस्पिटल वगैरह बंद पड़े हैं, ये हमारे डब्बे इतने बनाए थे, भर गए इधर। चलो चलो चलते हैं और देखते रहेंगे, चलता रहेगा बाकी का सीन। तो ऐसे ही है भाई। वही हमारी टोपी ये रही, जो आज हमने पहनी नहीं है आज बिना टोपी के, क्योंकि आज बाल स्ट्रेट हो गए तो चलो गाइस चलते हैं, देखते रहेंगे बाकी का। तो चलता रहेगा ये वाला सीन तो यार, बाकी का तो। और जतिन हमारे बैठ रहे मुस्कुरा रहे, बैठे बैठे देखते देखते। बाकी तो चलते हैं, चलो लैब में चलते हैं, बाकी का सीन वही दिखाएंगे आपको। लेट्स गो लेट्स गो। तो गाइस आ गए हम बोरे बिस्तर लेके हमारे उस वाली स्कूल से। और ये हमारा जनरेटर चल रहा है, और ये हमारा झूला भाई फिर से आगे झूले पे। क्या है पता नहीं, क्या है पाइप दत्तू भाई क्या चीज़ है पता नहीं भाई, किसी को कुछ नहीं पता भाई। सामने मिक्की माउस हमारा। चलो इस क्लास में घुसते हैं, फिर दिखाता हूँ लैब में आपको, तो सेट करने वाला हूँ। लेट्स गो। तो गाइस आगे हमारी लैब में जतिन भाई के साथ हम वर्क कर रहे हैं। तो अभी मैं थोड़ा सा इधर आ गया। एंड हमारा सेटअप, ये रहे नए पीसीस जो लगने वाले हैं। बाकी के इधर सेटअप होने वाला पूरा, जतिन भाई कर रहे हैं। ये हमारा प्रोजेक्टर साथ में। चलो लैब सेट कर लेते, फिर आपको दिखाते हैं बाकी का कैसे लगेगा। तो गाइस स्कूल में हम लैब वगैरह सेट कर रहे हैं, तो देखो आगे तो चल रहे हैं। हमारा कंप्यूटर चल गया, हमारा ये साइड कर रहे हैं हमको। देखो यहाँ पे ये मिला, देख लो जादू की लाइट, इसको जलाने से जादू आता है, समझ लो। अभी हम इसको जलाएंगे, वो देखो, देख रहे हो इसमें, ये दिख रहा है, ये देखो हल्की हल्की सी लाइट जल रही है इसमें। इसका संकेत है कि जादू आने वाला है भाई, समझ रहे जतिन भाई? मूवी देखिए ना जादू वाली, वो आने वाला है इसको जलाने पे। चलो इसका एक्सपेरिमेंट बाहर करेंगे। जादू ये रही हमारी लाइट, नहीं छोटी सी प्यारी सी लाइट। ओह इसमें ये भी है चार्ज का। ओके चलो देखेंगे, चार्ज करेंगे, चार्ज पे लगा दो इसको थोड़ा। चलो हमारी लाइट चार्ज में लग गई। सत्यन भाई देखो भाई हमारा ब्रांड न्यू पीसी स्टार्ट तो कर दो, ऑन तो कर दो इसको। चलो भाई ये हमने जो बैठा हुआ सामने से कचरा, अपना नया पीसी जो लगाया भाई, एक नंबर चल रहा है। नई स्क्रीन, बाकी ये पार्ट्स खुल रहे, कीबोर्ड माउस वगैरह हो रखे। चलो बाकी लगा देते हैं एंड बाकी दिखाएंगे फिर एकदम फाइनल राउंड कैसा लगेगा। ब्रांड न्यू स्क्रीन एकदम, ये इसकी शील्ड और कैप्टन अमेरिका की शील्ड, देख रहे हो शील्ड कैप्टन अमेरिका वाली, किसी को मार देना गर्दन पे। चलो स्टैंड है बेसिकली इसका। बाकी का इस बॉक्स से निकला ये जादू से ये केबल्स, ये रहे। और चलो निकालते हैं, दिखाते हैं। ये भी हमारी स्क्रीन, ये रही, ये देख रहे हो। चलो एकदम ब्रांड न्यू, ये देखो साथ में कैप्टन अमेरिका की शील्ड। थोड़ा वीडियो शूट और थोड़ा काम आता हमारा भाई बड़ा हमारे पकड़। तो कैप्टन अमेरिका की शील्ड धक्का मारोगे। चलो ये साथ में देखते हैं हमारी कीबोर्ड।
मैडम आ गई, मैडम पूछ रही क्या कर रहे हो। ये वायर, कुछ वायर्स, एक और वायर, साथ में एक पाइप हुक्का पीने के लिए। चिलम जलाने किसी को जला लेना, ये रहा बेसिकली स्टैंड है। लग गया तो ऐसे सेकंड स्टेप ये वाली रेडी। इसके लिए भैया कैपिटल अमेरिका की शील्ड के साथ फाइनली हमारी स्किन ऑन। और बाकी का चलता रहेगा भाई। देखो चल रहा है, सामने का सेटअप ये रहा, वो यूपीएस लगा दिया। बाकी यूपीएस उसमें जो पकड़ती मेरी कमर टूट गई। चलो गाइस, बाकी तो सेटअप करेंगे, दिखाते फाइनल क्या रहेगा, रिजल्ट दिखाएंगे लास्ट पर। चलते हैं, करते हैं बाकी का सेटअप। तो गाइस ले हमने कर दी रेडी, दिखाता हूँ मैं। ये देखो हो जाएगा, कौन हो जाएगा स्लिप में। हो गया हमारा पीसी रेडी। ये हमारी पूरी लैब रेडी हो गई है। और ये हमारे बॉक्सेस सारे नए पीसीज के इधर उधर बिखरे पड़े। आगे का तो पूरा रेडी है। चलो चलते हैं यहाँ से लैब से बाहर और चलते हैं अपने वापस अपनी शॉप पे और करेंगे अपना। अगर आई थिंक वो कस्टमर का आया होगा पीसी वगैरह तो बनाएंगे उसको, बिल करेंगे। लेट्स गो। एकदम से याद आया, हमारी जादू की लाइट रेडी हो गई है। ये रही, चार्ज कराऊंगा थोड़ी देर, देखते क्या आता है। इसकी बहुत अंदर माँ, मुझे कुछ नहीं दिखाई दे रहा जल्दी भाई, मेरे को कुछ नहीं दिखाई दे रहा। इसके जल्दी मेरे को कुछ नहीं दिखाई दे रहा गाइस, बिल्कुल भी नहीं दिखाई दे रहा। अभी बिल्कुल दिखाई दे रहा है, बिल्कुल दिखाई दे रहा है। चले एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। जतिन भाई देखो, ये भाई जादू की लाइट, जादू को वापस देंगे, ये भी बुलाएंगे किसी दिन। चलो चलते निकलते हैं ऐसे। तो गाइस चलो अपन निकल रहे हैं हमारी प्यारी सी लैब को गुड बाय करते हुए। बाय बाय लैब, बाय बाय। चलो निकलते हैं यहाँ से। हमारा हेलमेट, चलो आगे। ये हमारी बास्केटबॉल रिंग। अरे यार मैडम को लगा पूछोगे क्या है भाई, बच्चों की छुट्टी होती है यहाँ पे, बच्चे बिल्कुल छुट्टी पे। आज उसमें तो झूला गिर जाएगा। चल बच्चों से पूछते हैं। चलो निकलते भाई, ये झूले का तो पता ही नहीं है क्या है। ये रही हमारी गाड़ी, निकलते हैं यहाँ से। चलो हमारे शॉप पे हम उधर से, तो अभी पता चला भाई सामान आ गया, पर हमको कहीं और जाना है। तो संजय भैया रेडी करेंगे इस गेमिंग पीसी को। गेमिंग पीसी का सामान आ गया, मैं बताता हूँ क्या क्या है। देखो एक तो एंटी स्पोर्ट्स की है, कौन सी है, 220 एयर है। और डीप कूल का ये एक्वा 240 ARGB कूलर है भाई, ठीक है। और ये हमारी रैम है कॉर्सेयर की 16 GB, ओके। एंड 500 GB WD की ब्लू SSD। एंड इसमें लग रहा है गाइस Ryzen 7 लगने वाला है भाई। और साथ में ये है हमारा, ये हमारा पावर सप्लाई मेन भाई, कॉर्सेयर का CV 750, ठीक है। और हमारा मदरबोर्ड भाई मेन गीगाबाइट का भाई B550M। एंड भाई फाइनल आपको पता है भाई क्या लगने वाला है, 360 भाई, 360 लगने वाला है भाई इसके अंदर। ये देखो हमारे सारे पार्ट्स ये 360 लगने वाला है भाई। बिल्ड भाई मैं मिस कर रहा हूँ यार, ये संजय भैया को मिल रहा है बिल्ड करने को यार, सही में मिस कर रहा हूँ यार। मेरे को कहीं और काम पे जाना है यार, और यार बहुत मिस करूंगा यार इसको यार। मेरे को ही बिल्ड करना था, सही में दिल से बहुत मन था, पर ये संजय भैया के हाथ में होगा, क्या करे यार गाइस, नहीं हाथ में। चलो अगर हम टाइम पे आ गए ना काम से करके, तो अगर बिल्ड विल्ड हो जाए कुछ बचेगा तो दिखाएंगे, नहीं तो फाइनल सीधा दिखाऊंगा कैसा बना है वो, ठीक है। ओके मिलते हैं आगे। चलो निकलता हूँ मैं काम पे, बाकी दिखाते रहेंगे आगे। लेट्स गो। तो गाइस हम निकल चुके हैं जहाँ से हमको वर्क करना आता है। और भाई एक गुड न्यूज़ है, चलो हवा के लिए रुकेगी जो बताऊँगा।
लेट्स गो। हम निकल, जहाँ से हम वर्क के लिए आए थे हम निकल लिए। अभी हम जा रहे हैं भैया के घर, वहाँ पे कुछ सामान है हमारे हाथ में, वो ड्रॉप वगैरह करेंगे। और फिर एक गुड न्यूज़ सुनाऊंगा तुमको भाई, एक गुड न्यूज़ है भाई। लेट्स गो। चलो घर पहुँच गए भैया के, और एक बाद में बताएंगे। रुको आगे चल रहे हैं, अभी हम चलते हैं अपनी ट्रिप पे आगे। लेट्स गो गाइस, लेट्स गो। फाइनली हम जाए, चलो आगे हमारे वक्त से। और अभी हम चल रहे हैं, और ये छोटे मोटे अपने पपीज हाई रोड पे घूम रहे हैं। यहाँ खतरनाक डॉग से। चलो भाई चलते हैं, चल रहे हैं अपनी शॉप की तरफ। गाइस सपोर्ट कीजिए, आपका सपोर्ट करें, सपोर्ट लाइक करो यार, शेयर करो अपने दोस्तों से, शेयर करो यार। ये हमारा होटल भाई नया खुला है यहाँ पे, किसी को चाहिए तो आ जाओ भाई। घर में रूम वगैरह चाहिए, देखो रूम वगैरह किसी को चाहिए तो ले लो। गाइस थोड़ा शॉप अभी खुली हुई है, पता नहीं ये हमारी सोडा शॉप, सोडा मिलता है यहाँ पे। चलो फाइनली तो गाइस हम आ गए ललित भाई के साथ हमारी वापस शॉप पे। और हम क्या है, सीन ऐसा हुआ कि हम जहाँ वर्क करने गए थे वहाँ से लेट हो गए, और भाई की स्कूटी खड़ी है यहाँ पे। भाई स्कूटी लेना है अपनी वापस, शॉप तो बंद है। एंड चलो भैया के घर पे हम बाकी सामान दिया है। भैया की स्कूटी है खड़ी जो हमको लेके जानी है। एंड हम कैमरे में लगाए थे हमारे कालू भैया और भैया बढ़िया। तो ये हमारे भैया हैं बहुत मेडिकल लाइन में। ये हमारे पपीज भाई, ये चुन्ने मुन्ने से बाहर में से थोड़ी आ रहे हैं। कौन से बार में जा रहा है? इतना पेट्रोल है क्या? तो गाइस सीन ऐसा हुआ, हम अपना काम वर्क कर आए, लेट हो गए वर्क में बहुत ज़्यादा। भाई 9:30-10 बज रहे हैं यार। एंड भाई अपनी स्कूटी लेने आया था, ये वाली, ये रही भाई की स्कूटी। और भाई हो रहा भैया से बात कर रहा है। एंड बात है गुड न्यूज़ वो बताने वाला था ना मैं। हाँ तो भाई गुड न्यूज़ ये है कि जो पीसी हम बिल्ड नहीं करने वाले थे ना, तो हम वो करने वाले हैं। तो सीन ऐसा हुआ कि हम दोनों तो निकल गए थे कहीं बाहर, तो भैया कर नहीं पाया क्योंकि यहाँ पे और भी काम वगैरह था। तो अभी हम वो पीसी बिल्ड करने वाले हैं। मैं मेरे घर पे लेके आऊँ, मतलब लाइक भैया मेरे घर पे छोड़ आया उसका सामान, और उसको हम करने वाले बिल्ड यार। भाई मन में जो उत्साह आ रही है ना भाई, कसम से मज़ा आएगा भाई। पीसी बिल्ड करने में मज़ा आएगा, वो मिलेगा आपको सेकंड ब्लॉग में देखने के लिए। अभी तो हम जा रहे हैं अपने घर इसको स्कूटी को हम छोड़ के आएंगे भैया के घर पे। चलो चलते हैं, निकलते हैं ऐसे। और भैया का लेन देन चल रहा है पैसों का, हम भी लेंगे इनसे। और ये हमारा क्यूट सा डॉगी, तेरे को पप्पी लेनी इनकी। चलो ये हमारे विनोद भैया, चलो गुड नाइट गजब भेज। चलो निकलते हैं यहाँ से। ये रही हमारी स्कूटी, ये भाई साउंड खतरनाक। ये रही हमारी हायाबुसा, अपनी गाड़ी को साफ कर रहा है, करने दो और कर लो। वो भाई हॉस्पिटल वगैरह पता नहीं कब है, क्या सीन है। और ये हमारी, ये अरे कब खुली है, जब से तो बंद थी ये सरस्वती। अरे बंद थी आज, कब बंद थी? बंद थी दोपहर में, अपन निकला था तब भी बंद थी, उसके बाद में और लेट खोली है। चलो आ गए हमारे बाहर हायाबुसा में, निकलते हैं अपन, स्टार्ट करते हैं अपनी हायाबुसा। लेट्स गो, स्टार्ट हो गई है। इसको छोड़ने के बाद हम, ये भाई मेरे को लेके आएगा, ललित मेरे को वापस छोड़ने आएगा अपने घर, मेरे घर पे। तो वहाँ पे देखेंगे। हाँ ठोक दे यहीं ठोक दे, पूरा ठोक दे यहीं। गाइस हम आ गए, मेरे घर में आ गए। और भाई वो पीसी था जो हम करने वाले बिल्ड, वो ये रखा, ये रहा डीप कूल का, ये पूरा प्रोसेसर बोर्ड वगैरह लगा दिया था भैया ने। और ये ग्राफिक कार्ड भाई, एकदम ब्रांड न्यू ग्राफिक कार्ड भाई, एकदम कड़क। अरे तो रोकना उजाले में तो एक्सटेंड वारंटी
ओके, ये थोड़ी पुस्तक है अपनी, और ये रहा अपना ग्राफिक कार्ड जो कि हम कल दिखाएंगे, अभी नहीं। एंड चलो गाइस, आज का व्लॉग इतना ही रखते हैं, बाकी चलता रहेगा, कल के व्लॉग में दिखाएंगे पीछे जो बिल्ड करेंगे हम। एंड आज के लिए बस इतना ही। अगर व्लॉग पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब करो यार, एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, इजी एंड कीप सपोर्ट यार, सपोर्ट करो गाइस यार, आपका प्यार ही चाहिए बस। बाय बाय बस।